हा हिंद देश माझा मा सगड़िया जगत सुंदर सिराज नलायक हमारे जो मित्र हैं एम्बेसी के इनकी वजह से एम्बेसी की एक्टिविटीज आपके चैनल के थ्रू काफ़ी लोगों को पनामा के अंदर और बाहर भी पता लगती है असलम आलकम दोस्तों आज पंद्रह अगस्त है और यहाँ पनामा के अंदर कैसे सेलिब्रेट किया जाता है वो आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर हर साल बताता हूँ आप लोगों को लेकिन यहाँ दुनिया में सबसे आखिर में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि ये दुनिया के एकदम कोने में यू और पनामा यू और पनामा सबसे आखिर में सेलिब्रेशन करते हैं पंद्रह अगस्त की इंडिपेंडेंस डे की तो हमारे घर के अंदर छः लोग रहते हैं जिसके अंदर से तीन इंडियन हैं तीन पनामियन हैं मेरे अब्बा अम्मी और मैं इंडियन हैं और तीन पनामियन मेरी वाइफ और दो बच्चे पनामियन हैं तो अभी मैं जाने वाला हूँ हालाँकि पंद्रह अगस्त को यहाँ पनामा के अंदर भी छुट्टी होती है पनामा का भी कुछ सेलिब्रेशन होता है तो चलो दिखाता हूँ आप लोगों को वहाँ पर तो ये देखो आप लोगों को चलते हुए पनामा की गलियाँ भी बता दूँ ये देखो पनामा के अंदर ये ऐसे अपार्टमेंट होते हैं यहाँ पर एक बड़ी स्कूल है आज यहाँ पर छुट्टी है गवर्नमेंट यहाँ पर बंद है प्राइवेट बिज़नेस होते हैं वो सब खुले हुए हैं तो मेरी दुकान भी खुली हुई है लेकिन मैं फ़िलहाल यहाँ पर जा रहा हूँ इंडिपेंडेंस को सेलिब्रेशन करने के लिए और जैसा कि मैंने बताया कि दुनिया के अंदर सबसे आखिर के अंदर यहाँ पर सेलिब्रेशन होता है अगर सात बजे भी किया जाए तो फिर भी थोड़ा जल्दी हो जाता है लेकिन यहाँ पर सेलिब्रेशन होता है दस बजे क्योंकि यहाँ के टाइम के हिसाब से सही है तो वीडियो के अंदर आप लोगों के यहाँ पर टाइम तो पता नहीं चलेगा लेकिन फिर भी आप लोगों को बता दो देखो आज यहाँ पर है पंद्रह अगस्त और सुबह के साढ़े नौ बज रहे झंडे का टाइम रखा गया है दस बजे का अब मैं निकल गया हूँ पहुँच जाऊँगा पंद्रह मिनट में इन और इंडिया के अंदर भी टाइम हो रहा है पंद्रह अगस्त रात के आठ बज चुके हैं मतलब कि आप लोग झंडा लहरा के इंडिपेंडेंस मना के सोने की तैयारी कर रहे हो और यहाँ पर अभी हम लोग उठे अभी तक झंडा नहीं लगा अगर इसको को सात बजे रखा जाए तो समझो फिर भी वहाँ के इंडिया के शाम के पाँच बजे हो जाता है लेकिन सात बजे यहाँ का टाइम थोड़ा इतना मुनासिब नहीं है ए, दस बजे पब्लिक आती है यहाँ पर आठ बजे सब खुलता है ए, तो दस बजे टाइम रखा जाता है अच्छा ठीक है देखो यहाँ पर आज इतनी ट्रैफिक नहीं है क्योंकि प्राइवेट यहाँ पर खुली है गवर्नमेंट बंद है ये जो एरिया है पूरा हॉस्पिटल का एरिया है यहाँ पर सब लाइन से हॉस्पिटल है ये गवर्नमेंट की ऑफिस है और ये साइड में राइट साइड में आपको हॉस्पिटल सब दिखेंगे और आज जुम्मा का भी दिन है तो यहाँ पर दस बजे शुरू करेंगे तो ग्यारह बजे तक के ख़त्म होगा उसके बाद में फिर डायरेक्ट मस्जिद में आना पड़ेगा नमाज के लिए तो जल्दी जल्दी करना है बारिश नहीं हो जाए तो अच्छा क्योंकि देखो बादल तो छा गए अभी फिलहाल बारिश के मौसम है रोज़ाना बारिश हो ही जाती है थोड़ी लेकिन सुबह सुबह नहीं होती है लेकिन अभी बादल जम गए हैं तो भरोसा नहीं ग्यारह बारह बजे तक तो हो ही जाएगी लेकिन अभी नहीं होना चाहिए एंड जब भी इंडिपेंडेंस आता है तो मेरे एक मराठी टीचर याद आते हैं स्कूल के अंदर जो मराठी पढ़ाया करते थे उन्होंने जो सारे जहाँ से अच्छा है ना उसको मराठी के अंदर बनाया था और बच्चों को याद कराया था मैंने हिस्सा लिया था इंडिपेंडेंस डे के अंदर मराठी के अंदर मेरा वो ये पढ़ने का था तो मैंने इसको मराठी के अंदर पढ़ा था तो मुझे कुछ लाइन याद है जैसे सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा वैसे उसको मराठी के अंदर कन्वर्ट किया था सगड़िया जगत सुंदर हा हिंद देश माझा माझा झा सगड़िया जगत सुंदर अब महाराष्ट्र में रहते हैं मराठी तो आती है अभी यहाँ से मैं एक और इंडियन को पिकअप करने के लिए आ गया हूँ जो कि है मेरी बहन आप लोगों ने इसके वीडियो देखे हो गए यूट्यूब पर भी इंस्टाग्राम पर भी नायब नल्ला चैनल से नाम है और बहुत सारे लोग उसकी क्लास भी ज्वाइन कर चुके हैं ऑनलाइन पढ़ाती भी है तो यहाँ पर ये यह मैं लेने के लिए आ गया वो आ रही है वहाँ से वो मेरे को वीडियो निकाले मैं उसको वीडियो तो आप लोगों को बोला था बारिश होने वाली इधर को बारिश शुरू हो गई है हम लोग यहाँ पहुँच गए सामने एंबेसी है ये गाड़ी भी सामने वहाँ पर ही जा रही है तो पार्किंग देखते हैं अभी पार्किंग अंदर ऊपर मिलेगी जल्दी कर अच्छा है क्योंकि बारिश अभी दस मिनट में शुरू हो जाएगी और पाँच मिनट बाकी है खाली चलो अपने को तो इधर पार्किंग देगा नहीं देगा एमबेस जैसा जा तो पार्किंग फुल है बारिश भी शुरू हो चुकी है अभी झंडा लहरेगा नहीं बल्कि वाले भाई साहब क्या हो गया तो जैसा कि बताया था दस बजे का टाइम था बारिश हो गई थी एकदम जोरदार यहाँ रुक गई है देखो दस मिनट में यहाँ पर ऐसे ही होता है दस पंद्रह मिनट में बारिश रुक जाती है फिर उसके बाद में तो ये रहा अपना तिरंगा उसके बाद और अपने बहन बेटा यहाँ पर ये देखो आप लोग ये बैकग्राउंड म्यूज़िक में हमेशा मेरे को कॉपी आता है तो मैं बैकग्राउंड म्यूज़िक को थोड़ा छुपा के बोलने की कोशिश करूँगा ये लोग यहाँ पर ये इंडियन हमारे जितने भी पनामा के अंदर रहते हैं सर यहाँ पर सेलिब्रेशन देते हैं दस बजे का टाइम था लेकिन बारिश के वजह सब थोड़ा ढीले हो गया यहाँ पर ये लगाया हमारे ये एम्बेसी का एरिया है एम्बेसी के बाहर में यहाँ पर ये सेलिब्रेशन होता है हमारा हर साल 26 जनवरी को भी होता है और ये 15 अगस्त को भी होता है यहाँ पर नीरा भाई नीरव भाई तो नीरव भाई हमारे वीडियो देखते रहते है हैं बोलते हैं कि ट्रैवल वीडियो आपके अच्छे लगते हैं यहाँ पर देखो मिक्स है हमारे हिंदू भाई लोग भी है मुसलमान लोग भी यहाँ पर सभी बोलते आते हैं और सेलिब्रेशन करते हैं स्कूल के बच्चे वगैरह भी आते हैं और किस तरह लड़का भी आपको बताएँगे लेकिन झंडा फिराने के बाद में लहराने के बाद में देखो यहाँ से आपको पूरा कैप्चर करो ये जो ये जो बच्चे लोग हैं छोटे छोटे बच्चे लोग ये सब पना में है यहाँ की इनकी बॉन है तो ये लोग इंडियन नहीं कहलाएंगे लेकिन अपने माँ बाप की वजह से यहाँ पर ये लोग आते हैं और एक देश का कनेक्शन हो जाता है के साथ में कनेक्शन हो जाता है तो बहुत सारे लोग यहाँ पर है इंडियस आप लोगों को यहाँ पर आपको हिंदू रिलीजन भी मिलेंगे जैन भी मिलेंगे सिख भी मिलेंगे और मुसलमान भी मिलेंगे खेल हालांकि इन सब को मेरे बच्चे भी यहाँ पर आते हैं आज उसकी तबीयत खराब है इसलिए मैं आज लेके नहीं आया हूँ और बारिश वगैरह के भी देखो मौसम ऐसा है तो इन बच्चों सबको यहाँ पर नेशनल एंथम भी आता है इंडिया का अभी मैं आपको बताऊँगा इन लोग नेशनल एंथम कैसे पढ़ते हैं स्पीकर को भी ढाके रखा है यहाँ पर एक बड़ा चर्च है आ अंदर से भी थोड़ा आप लोग कैसे पाएगा अंदर से भी थोड़ा आप लोगों को बस आपसे अंदर से थोड़ा आप लोगों को कैमरे से जाना पड़ता तो ये भाई सब लोग भी हमारे ब्लॉग देखते हैं आज सेलिब्रेशन के लिए आए हैं आपका नाम बता दो पब्लिक को मैं यहाँ पे चालीस साल से हूँ बयालीस साल से चालीस बयालीस साल से को यहाँ पर उम्र पैंतीस है मुझे हो गया कुछ पंद्रह साल होने वाले हैं पंद्रह साल आप लोग मतलब आप लोग तो ओल्ड खिलाड़ी है का मैं थोड़ा रिकॉर्ड कर लेता हूँ तो अंदर का भी आप लोगों को बता दो जैसे कैसे यहाँ पर इसे सजाया गया है अंदर जाने की परमिशन तो है यहाँ पर यह देखो इस तरीके से यहाँ पर होता है अभी फं अभी आज जुमा है तो मेरे ख्याल से मैं झंडा लगाने के बाद मैं फ़ौर निकल जाऊँगा क्योंकि टाइम फिर बचेगा नहीं तो यहाँ पर यह देखो सब इंतज़ाम किया जाता है पानी का समोसे का चाय का वड़ा जो कुछ भी होता है तो ये यह। और यहाँ पर ये यह बड़े बड़े बैनर लगाए जाते हैं यहाँ पर फंक्शन होगा अभी म्यूज़िक का झंडा लगाने के बाद में हम लोग डांस करेंगे और ये पूछा आपने और आपको एक बात हेलो ये जितने भी एम्बेसडर्स यहाँ पर वर्क करके आ चुके हैं यहाँ पर उनके फोटोज लगाए हुए हैं यहाँ पर भी एम्बेसडर्स आप स्पीच देंगे तीन तीन झंडे लगे हुए यहाँ पर तीन झंडे लगे हुए और ये एक बड़ा प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब का लगा हुआ है तो देख लो भाई पनामा के अंबे बच्चे लोग तो मजे कर रहे हैं तो नेशनल एंथम आवड़े इंडिया नो आवड़े आवड़े चल जाना

बना है बच्चा यहाँ पर बॉर्न हुआ है इनके फादर इंडियन है लेकिन इसे नेशनल एंथम पूरा आता है यहाँ पर तो ए, क्या ने होती है ना कौन तो आई होती है नहीं सही सही ये छः साल का बच्चा है लेकिन इसको यहाँ पर नेशनल एंथम आता है इंडिया में नहीं रहने के बावजूद ये बाप लोग की मेहनत होती है आता है बता ஸ்ரீ குரு சரணேசரய்யர் நீ ஜெமன முகூரஸ்தாரி <Overlap/> இங்கிலீஷ் பி ஆடுறேன் போட ஹிந்துபி हनुमान चालीसा जो हनुमान चालीसा पढ़ के सुना रहा था अभी बच्चा हनुमान चालीसा पढ़ के सुना था यहाँ पर मतलब के इंडियन कल्चर तने हुआ है बोल उस तरह से इंडियो पाना में ही हो पनामा ही हो तो ये पनामा एक मार्टाइ के वाला मैं हाँ मैं मैं पनामा नहीं एक गिरी नहीं हाँ पना पनामा ना इम्नो आवे मा कैसे आप कभी मेरे को करेंगे करेंगे क्यों नहीं आपका क्या नाम चंद्रा।, चंद्रा नाम है आप यहाँ पर कितने साल से यहाँ पच्चीस साल से यहाँ पर है तो यहाँ पर आप एम्बे में काम करते हैं मैं, मैं, मेरा रेस्टोरेंट है इंडियन नमस्ते इंडिया नमस्ते इंडिया आपका है अच्छा इनका रेस्टोरेंट है नमस्ते इंडिया यहाँ पर कितने लगभग मेरे ख्याल से तीन से चार रेस्टोरेंट है इंडियन लेकिन इनका नमस्ते इंडिया मैं मैं कभी आया नहीं वहाँ पर क्योंकि मैं उसमें परमजीत के यहाँ गया हूँ बाकी आपके इधर नहीं आया नया मुझे पता नहीं था अभी पता चला तो चलो आएंगे आएंगे जरूर आएंगे थैंक यू तो ये इनका भी इंडियन रेस्टोरेंट है नमस्ते इंडिया करके नाम है चलो अभी झंडे का टाइम हो चुका है तो बाहर जाके बारिश होती थी इसलिए सब लोग अंदर आ गए वरना अक्सर हमेशा बाहर ही खड़े होते तो चलो बाहर सेलिब्रेशन करते हैं उसके बाद में फिर यहाँ पर अंदर जो फंक्शन होगा टाइम अगर अलाउ करेगा तो फंक्शन वगैरह को बताएंगे नहीं अलाउ करेगा तो फिर झंडे के बाद में चले जाएँगे कैसे आप शुरू एक्सक्यूज मी सॉरी हमारा डांस ग्रुप तैयार हो गया और यहाँ पर ये चलो अभी लाइन लगा के खड़े हो जाते हैं बच्चे लोगों को वहाँ खड़ा किया जाता है यहाँ पर हम लोग खड़े हो जाते हैं मैं आज इसक्रीन ही ले गया कैमरे के तो आज आपको खाली ऐसे ही ऊपर से, से दिखाऊँगा On Independence Day of India, it is with great pride and pleasure that we welcome you all to the Embassy of India in Panama. We now invite the Ambassador of India, His Excellency Dr. Sumit Seth to grace us with the hosting of the flag. It will be followed by the National Anthem of India. Please, sir. ले भी बने हर साल की तरह बच्चों को यहाँ पर बलून दिया गया है, अभी यहाँ पर बलून आसमान के ऊपर है। सी फॉर आवर रेस्ट ऑफ यहां पर है मिठाई लड्डू खत्म हो गए तुमको कौन सी चाहिए वाली मिठाई आज ये देखो ये लड्डू था और ये मिठाई था लड्डू तो खत्म हो गए मिठाई ले लेता ले चाय भी भी है, भी है, कॉफी लेकिन मैं चाय नहीं पीता हिंदी इंग्लिश you know, आज पंद्रह अगस्त में भारत के राजदूत के तौर पे

ब्रह्मा कुमारी ऑर्गेनाइजेशन तो यहाँ पनामा के अंदर ब्रह्मा कुमार ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर है तो कितने मेंबर हो लगभग मेंंड्रेड्रेड था पनामा के अंदर अगर बात करें ट्वेंटी तो अच्छा मैंने पहली बार सुना एक ग्रुप का नाम जा आएंगे कभी वहाँ पर विजिट करेंगे देखेंगे क्या क्या आपका यहाँ सही दिशा में अच्छा तो इसमें अगर आपको चेंजेस वगैरह करना है तो इनका एक कम्युनिटी है तो इनके जरिए से आप अपना स्पेशल वगैरह किए फ्री ऑफ नो अच्छा फ्री ऑफ चार्ज वगैरह है चलो बहुत अच्छा लगा आपको यहाँ पर देखिए आप इंडिया में कहाँ से हो गुजरात से, से, से अच्छा एक्चुअली अच्छा। अच्छा। यूएस में रहते हैं तो अच्छा थोड़े तो अच्छा यहाँ पर स्पेशली खाली आपके थैंक यू तो यहाँ पर देखो इंडियन एम्बेसी की तरफ से क्या मिल रहा है हमें ये देखते हैं चलो तो सब कुछ ये अपना इंडियन एम्बेसी की तरफ तो ये तो हमें वो उन्होंने दिया और ये डब्बा जो है अभी खोल के बताऊंगा आपका अनबॉक्सिंग करके क्या क्या है इसके अंदर तो सब कुछ हो गया अभी यहाँ पर थोड़ा लोग फोटो निकाल रहे हैं साथ में अभी जाता हूँ पूरे वर्ल्ड में फेमस है आप बताइए आपको यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा तीन सालों के अंदर अभी तो दो साल हुए हैं लेकिन दो सालों में जो मुझे लगता है कि हमारी एमबेसी की टीम इतनी बड़ी नहीं है लेकिन आपकी मदद से सिराज नलायक हमारे जो मित्र हैं एमबेसी के इनकी वजह से एमबेसी की एक्टिविटीज़ आपके चैनल के थ्रू काफ़ी लोगों को पनामा के अंदर और बाहर भी पता लगती है देखिए पनामा के अंदर एक छोटा सा इंडिया बसता है आप उसके रिप्रेजेंटेटिव हैं अम्बेसडर तो आएंगे चले जाएंगे लेकिन आप रहने वाले हो आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं उसकी वजह से पनामा के अंदर भारत का नाम और सम्मान बढ़ता है और आप सारी कम्युनिटी को एक साथ इकट्ठा करके लाते हैं इसीलिए मैं आपके लिए बहुत बहुत आपके शुक्र आपका आपका शुक्रिया अदा करेंगे क्योंकि मैंने यहाँ पंद्रह साल हो गए दो साल में जितने एक्टिविटी यहाँ पर देखे एम्बेसडर के, के साइड में आपकी तरफ से चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो सबके साथ में आपने मीटिंग की बिजनेस लोगों से आपने मीटिंग की बहुत ही अच्छा लगा सोशल मीडिया पर जो आपने जो बहुत आ, इंडिया को प्रेजेंट किया यहाँ पर और बहुत सारे पनामे लोग हमारे अभी भी फॉलोअर आपसे बहुत कम है अपने फॉलोअर्स को बोलिए कि हमारे को फॉलो करें मैं बोलता हूँ क्योंकि देखो आपको मुझे पूछते हैं कि भाई आपको पनामा आना है बताए कोई तरीका बताओ साहब को फॉलो करो मैं यहाँ पर उनका आई डी भी दे देखे देखे इंडिया इन पनामा लिखा है इन पनामा एम्बेसी को फॉलो करो एम्बेसी को फॉलो करो यहाँ पर और फिर क्वेश्चन पूछो आपको भाई कैसे आया जाए लीगली आ। तरीके से कैसे आया जाए वो आपको पूरा बता देंगे भाई ये एक दिन ऐसा करते हैं आपके साथ बैठ के हम इंटरव्यू करते हैं लाइव लाइव करते हैं जो सवाल पूछेंगे मैं उसका जवाब बहुत अच्छा है तो फिर ये बहुत अच्छा तरीका आप लोगों के लिए चांस है आपको पनामा आना है लीगली आना है और यहाँ पर आके सेट होना है काम करना है या फिर कुछ भी इंडिया को अपने आगे बढ़ाना है तो आप यहाँ पर हमारा वो जो आगे ब्लॉग आएगा हम एम्बेसडर साहब के साथ में बैठ के बात शुक्रिया आपने अभी अभी ज्वाइन किया अभी भी ज्वाइन किया आपने मुझे मैसेज किया था बैनर्स वगैरह के लिए कैसा रहा आपको यहाँ पर बढ़िया चलिए आपके साथ भी लंबा अभी आपके साथ में लंबा टाइम रहेगा चलिए थैंक यू एक पानी तो ये था हमारा देखो थैंक यू बाय खाली हो गया हमें से तो ये था देखो आज का हमारा पूरा ब्लॉग जो कि इंडिपेंडेंट डे के ऊपर था ये झंडा लहरा रहा है अभी अभी धूप निकल रही है सुबह बारिश थी यहाँ पर ऐसे होता है पंद्रह मिनट बारिश आधा घंटा धूप तो फिर आपस है बारिश ये है इंडियन एम्बेसी आपको दिखाओ और अपना झंडा ये एरिया भी अच्छा खासा है पॉश है यहाँ पर लाइन से एम्बेसी भी है और यहाँ थोड़ा आप आगे जाओगे पनामा का दरिया किनारा आपको नजर गया तो चलिए आपके लिए मैंने एक सॉल्यूशन निकाल दिया है एम्बेसडर साहब के साथ में बात हो गई है वो बुलाएंगे बैठ के हम लोग बात करेंगे सवाल जवाब करेंगे आप लोगों के लिए तो फिर आप लोगों को इजी हो जाएगा यहाँ पर पनामा के जितने भी आपके बारे में सवाल हैं तो आप उसके अंदर देख सकते हैं जवाब एम्बे साहब से और जो कुछ भी आपको पूछना है आप मुझे यहाँ पर लिख दो ताकि मुझे पूछने के लिए ईजी हो जाए एम्बेज साहब को चलो मिलते हैं किसी अगले ब्लॉग में असलम अच्छा इसकी अनबॉक्सिंग तो गई जो एम्बेसी से मिला था अभी मैं दुकान पे आ गया हूँ बारह बज चुके हैं तो फिर भी देख लेता हूँ क्या क्या इसके अंदर है ये है समोसा एक लड्डू है जलेबी है और ये ब्रेड वड़ा कैचअप भी है साथ में तो बहुत अच्छा इसमें से एक दो चीज़ खा लेता हूँ क्योंकि अभी खाने का टाइम जुम्मा बाद खा लेंगे दो बजे हम लोग खाने बैठे हैं तो बारह तो बच चुके हैं खाऊँगा पेट भर जाएगा